तो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम अपनी दूसरी एक्टिविटी करने जा रहे हैं। तो इसके अंदर हम जिंक को, ये जिंक होता है Zn जिसका सिंबल होता है, दिखने में ये सिल्वरिश अपीयरेंस दिखाता है, जैसे कि मैग्नीज का हमने देखा था, सिल्वर कलर का होता है, बिल्कुल चांदी के जैसा दिखता है ये। तो ये जिंक ग्रेनुअल हैं। अब हम आज इनका रिएक्शन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, मैंने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड ले रखा है, इसमें रखा हुआ है ये टेस्ट ट्यूब के अंदर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है। और जब मैं इनका रिएक्शन कराऊंगा तो जिंक सल्फेट बनेगा, जो सॉल्यूशन में इसके अंदर बनेगा जिंक सल्फेट, और हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी। तो ये रिएक्शन मैं पहले भी बहुत बार कर चुका हूँ इस चीज़ को। तो इसमें चेक करने का तरीका कि हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रही है तो इसमें पॉप साउंड रिलीज होगी। तो भाई मैं आपके सामने ये जिंक ग्रेनुल ले रहा हूँ, और इसको जैसे ही मैं इसके अंदर डालूंगा, क्योंकि ये काफ़ी फास्ट रिएक्शन है, तो एकदम से हाइड्रोजन गैस रिलीज होना स्टार्ट हो जाएगा। देख लो, ये बहुत तेजी से हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रहा है, ये वास्तव में बहुत फास्ट है ये। और जैसे मैं इसको टच कर रहा हूँ तो ये काफ़ी हीट भी रिलीज कर रहा है। मैं ज़्यादा देर तक इसको से टच भी नहीं कर पाऊंगा क्योंकि बहुत गर्म हो गया है ये। और अब आप थोड़ी देर बाद देखेंगे कि देखो, ये देखिए कि हाइड्रोजन गैस निकल रही है इसके अंदर से, और इसका प्रूफ देखना अभी आप, पॉप साउंड रिलीज होगी इसमें से। ये देखिए, ये वो पॉप साउंड है जो हम नॉर्मल बच्चों को बताते हैं कि हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। तो ये पहली बार इतनी जल्दी जल्दी निकल रही हैं और इतना अच्छा रिएक्शन हो पा रहा है ये। और अभी आप देखना इसको, ये जो पॉप साउंड निकलती है, मैं थोड़ी हाइड्रोजन गैस को रोक लेता हूँ इसके अंदर, और उसके बाद जब एकदम से निकलेगी फिर मैं आपको वो रिएक्शन भी करके दिखाऊंगा। तो एकदम बहुत जबरदस्त पॉप साउंड इसके अंदर आती है। ये देखिए, ये बहुत खतरनाक, बहुत जबरदस्त पॉप साउंड थी ये। तो इस तरह की पॉप साउंड बिल्कुल एकदम जैसे किसी ने बहुत जोर से चिल्लाया, उस तरह की आवाज हमें देखने के लिए मिलती है। तो ये इसका चेक कर प्रोसेस है कि पॉप साउंड रिलीज होगी। तो ये जो, क्योंकि हाईली फ्लेमेबल होती है हाइड्रोजन गैस, तो हमने देखा उस चीज़ को कि किस तरह से इसने हाइड्रोजन गैस को हमने जला के दिखाया आपको। एक बार हम फिर से कर लेते हैं, इसको चेक कर लेते हैं। ये देखो, कितनी तेज थी, बिल्कुल जैसे कोई क्राई आउट कर रहा, बिल्कुल उस तरह की आवाज थी। तो ये है हमारा रिएक्शन। जिंक को मैंने H2SO4 में रिएक्ट कराया तो जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हुए।